ਰਾਜਪੁਰਾ ਦੇ ਪ੍ਰਾਤਨ ਮੰਦਿਰ ਦੁਰਗਾ ਮੰਦਿਰ ਵਿਖੇ ਅੱਜ ਤੜਕੇ ਤੋਂ ਹੀ ਨవరాత్రਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਨੇ ਨਦਮਸਤਕ ਹੋ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਨవరాత్రੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਤੜਕੇ ਤੋਂ ਹੀ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਸੀ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਫੁੱਲ ਲੈ ਕੇ ਮਿੱਠਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਲੈ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਖੇਤਰੀ ਬੀਜਣਗੇ ਸੋ ਨਰਾਤੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਨਰਾਤਾ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਹੈ ਔਰ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਦੁਰਗਾ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪ੍ਰਾਤਨ ਮੰਦਰ ਹੈ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਇੱਥੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਫੁੱਲ ਲੈ ਕੇ ਲੱਸੀ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਚੜਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਪਹਿਲੇ ਨਰवटी ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੱਡੀ ਗਿਤੀ ਵਿੱਚ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਤਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿ ਰੌਣਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਇੱਥੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਡਤ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੁਰਾਣੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਤਨ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਪੰਡਤ ਜੀ ਨੇ ਕੀ हो रही जी आज ये नवरात्रि का पहला दिन है और विक्रमी बिक्रमी सम्मत, दो हजार इक्यासी तो दिन, दिन की पूरी आराधना और पूरी भक्ति श्रद्धा के साथ आप देख रहे हैं भक्त यहाँ उपस्थित होते हैं और अपने श्रद्धा भाव के साथ यहाँ पूजा अर्चना बंदना करते हैं जी पहले आज शुरुआत हो रही है आज माँ भगवती शैलपुत्री का स्वरूप होता है और मेरा ऐसा मानना है कि यहाँ 100 किलोमीटर के दायरे में एक तो हमारे पटियाला की काली माँ है उनका स्थान बहुत प्रसिद्ध है और अगर माना जाए तो इस दरबार को सीधा वैष्णो दरबार के साथ जोड़ते हैं हम लोग और यहाँ आने वाले हर भक्त की मुराद पूरी होती है और उसकी झोली खाली नहीं जाती कितने सारे दूर दराज से लोग यहाँ आते हैं और अपनी मनोकामना फल पाते रौनको काफी शेर तो देखा जा रहा है काफी श्रद्धालु इतने नतमस्तक हो रहे हैं काफी श्रद्धालु शाम तक इतने नतमस्तक हो रहे हैं देखिए यहाँ तो पूरा जब तक ये मंदिर खुला रहता है चाहे वो कोई भी हो एक्स वाई जेड हमारे लुधियाना से लेकर के चंडीगढ़ से इधर माला के से लेकर के तमाम सारे लोग श्रद्धालु भक्तजन यहाँ आते हैं और दूर दराज से आकर के अपनी मनोकामना पूर्ण करते हैं जी तो मान्याज की नौ नराते नौ माता रानी के नराते जो मनाए जाते और एक कई बिच लोग नराते भी रखते हैं फर्क होगा देखिए मैं ये नहीं कहूंगा कि सात नवरात्रि रखे जाएं नवरात्रि तो नौ हैं और उन नौ नवरात्रों में नौ देवियों की अलग अलग आराधना होती है कंजक पूजन का विधान है वो आप चाहे पांचवें दिन सातवें दिन या आठवें दिन जब भी कर लें लेकिन नौ देवियों की आराधना नवरात्रि के रूप में मनाई जाती है तरह की मर्यादा होंगी है क्योंकि बड़ा परहेज करना पैदा है बड़ा परहेज करके पूरा माता रानी के जोड़े के नराते नु मनाया जाता है वो किस तरह की परहेज करना देखिए जो लोग अपने घरों में रखते हैं कलश और खेतियाँ बीजते हैं और जोत जलाते हैं तो उन खेतों शुद्धता पूर्ण के साथ में पूर्ण रूप से शुद्धता पूर्ण व्रत फलहार आदि रख करके बिना अन्न ग्रहण किए आदि के साथ में पूजा आराधना करते हैं और अर्चना करते हैं जी श्रद्धा रखी जाती है काफी मनोकामना भी लोगों की पूरी होंगे ने क्योंकि नवे व्याही जोड़ियां जीडियां वो भी मंदिर ने जहाँ जिन्होंने घर पहली बार बच्चा वो भी बड़ा श्रद्धा लगे आज के नौ दिन के नवरात्रि शक्ति की आराधना के दिन है और शक्ति से सारे समाधान है मेरा ऐसा मानना है कि भगवती के दिन है और शक्ति के बिना कुछ भी तो शक्ति माँ स्वरूप के रूप में हर कोई अपनी मनोकामना पूर्ण करता है और आराधना करता है जी। शर्ण, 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 कुछ कहना चाहूँ श्रद्धालुओं को पूरे नगरवासियों को और अपने पूरे देशवासियों को नव वर्ष की शुभकामनाएं और नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं देता हुआ माता रानी से प्रार्थना करूंगा कि माँ सबके घरों में खुशियां दे और सबको बरकत दे सबके घरों में मंगल कार हो सबकी झोलियां भरे जय माता बिल्कुल, बिल्कुल। सो नवरात्रि की जी शुरुआत हो चुकी है क्या जाता है कि हिंदू धर्म कि पहला दिन नवरात्रों को अवरात्र नवा साल भी जरा शुरुआत होंगी है और वक् वक् जरा कि मंदिरों के रौनक लगिया हुई हैं नवरात्रों को लेकर शुरुआत जी अभी पहली की जा रही है కెమరాసన్ అమిత్ కుమార్ నా దయా రాజపురా